भागदौड़ भरी जिंदगी में हमारी दिनचर्या या यूं कहें कि लाइफस्टाइल कुछ ऐसा हो गया है कि शाम को घर लौटते ही बस मन करता है कि बेड पर पहुंचे और तुरंत सो जाएं, जिसके बाद हमारे स्वास्थ्य के साथ जो होता है हम उसकी कल्पना तक नहीं कर सकते। जी हाँ, यहाँ बात हो रही है खर्राटों की, जिसने आपके साथ साथ आपके पड़ोसी की भी नींद उड़ाई हुई है। ये तो हम सभी जानते हैं कि दिन भर की थकान या और भी कई दूसरे कारण खर्राटों की समस्या को पैदा कर देते हैं। क्या आपने भी अपने खर्राटों से दूसरों की नींद खराब कर रखी है या किसी के खर्राटों से रोजाना आपकी नींद खराब हो रही है? तो इस छोटे से वीडियो में आपको अपने सवालों का जवाब मिल जाएगा। सवालों के जवाब से पहले ये जान लें कि खर्राटों की इतनी अजीबोगरीब आवाजें आती क्यों हैं। इसका कारण है कि आपके शरीर को ऑक्सीजन पहुंचाने वाले रास्तों का सिकुड़ जाना। इसमें आपके गले का पिछला हिस्सा तंग हो जाता है और इस वजह से ऑक्सीजन छोटी सी जगह से होती हुई शरीर में पहुंचती है, जिससे आसपास के टिश्यू वाइब्रेट होते हैं और इससे आवाजें निकलती हैं। इससे छुटकारा पाने के लिए बस ये तरीके अपनाएं। सबसे पहला तरीका है वजन कम करना। कभी कभार गले में चर्बी के बढ़ने से भी खर्राटे आते हैं, क्योंकि इससे गले के जरिए शरीर में जाने वाली हवा गले के टिश्यू में कंपन पैदा करती है। अगर आप अपने वजन पर काबू कर लेंगे तो आसानी से खर्राटों की बीमारी से छुटकारा मिल सकता है। दूसरा तरीका है शराब छोड़ना। कई लोगों को शराब की वजह से भी खर्राटे आते हैं, इसीलिए सोने के 2 से 3 घंटे पहले शराब बिल्कुल ना पिए, और अगर शराब की आदत भी है तो इसे बिल्कुल कम कर दें। तीसरा, बेवक्त सोने वाले लोगों में भी खर्राटे लेने की समस्या होती है, इसीलिए रोजाना सही वक्त और 7 से 8 घंटे की नींद जरूर लें। इसके अलावा अस्थमा और सर्दी से परेशान लोगों को भी खर्राटे की परेशानी होती है, क्योंकि उनकी सांस लेने वाली नली सिकुड़ जाती है, जिससे सोते समय गले से आवाजें जोर जोर से आती हैं। खराब लाइफस्टाइल की वजह से भी खर्राटों की परेशानी होती है। किसी भी वक्त कुछ भी खा लेना खर्राटों की वजह बनती है।